भैया चिकन 65 इतना जल्दी खत्म हो गया कि मैं खुद शॉक हो गया। जिम में आज ट्राइसेप का वर्कआउट कंप्लीट करके घर आने के बाद ओट्स खा के मैं चला जाता हूँ चिकन और अंडे लाने के लिए। चिकन अब तक कट करके तैयार नहीं था तो इसलिए थोड़ी देर इंतजार करके चिकन लेके घर चला आता हूँ। दोपहर को खाना खाने के बाद मिक्सर में मसाला बना लेता हूँ। गाड़ी पर जाकर देखता हूँ कि लाइट चली गई थी, तभी ये वायरमैन अंकल आकर लाइट का बंदोबस्त कर देते हैं। फिर अच्छे से साफ सफाई करके गाड़ा चालू करके चिकन निकाल लेता हूँ। फिर चिकन के साथ देने के लिए प्याज कट कर लेता हूँ। फिर गाड़ी पे आकाश आ जाता है जो कि हमें ऑमलेट का ऑर्डर दे देता है। आजकल गाड़ी पर थोड़ी गर्दी ज्यादा हो रही है तो सोच रहा था कि कोई कामगार रख लूं जिससे कि मुझे मदद हो जाए। फिर एक एक करके सबको चिकन खाने के लिए और पैक करके दे देता हूँ। फिर ये बॉयल अंडे का आखिरी ऑर्डर बना के मैं गाड़ा बंद कर देता हूँ।